गांव की टूटी कच्ची सड़क के किनारे एक छोटा सा भूखा पिल्ला रोज बैठता था। लोग आते जाते पर कोई उसे नहीं देखता था। एक दिन तेज बारिश शुरू हुई। सब लोग भागकर घर चले गए, लेकिन पिल्ला वहीं भीगता रहा। तभी उसने देखा पास की नाली में एक छोटा बच्चा फिसलकर गिर गया है। बच्चा चिल्ला भी नहीं पा रहा था। पानी बढ़ता जा रहा था। पिल्ला जोर जोर से भौंकने लगा। लोगों ने पहले उसे भगाने की कोशिश की, लेकिन वो भागा नहीं, बस नाली के पास भौंकता रहा। आखिर एक आदमी ने झांक कर देखा और उसके होश उड़ गए। तुरंत बच्चे को बाहर निकाला गया। बारिश रुक गई, लेकिन सबकी आंखों में आंसू थे। जिसे सब आवारा कहते थे, वही आज किसी की जान बचा गया।